भाइयों को प्यार भरी राम राम, जय माता दी। हमारे पास आई है ओडी। ये हमने करना है दरवाजा ड्राई। ये सारी लाइन दबी हुई है इसकी। ये देख सकते हो। ये आप देख सकते हो लाइन पे ये लगी हुई है सीलेंट। ये लाइन बार वाली लाइन के लिए लगा रखे सीलेंट, भाई लाइन कमज़ोर ना पड़े, इसीलिए इसमें 19-20 की कसर आएगी। बाकी काम हम बढ़िया कर देंगे, फर्स्ट क्लास। आवाज़ आनी चाहिए। हाँ जी भाई जी, काम आपका कैसा हो रहा है? बहुत ਵਧੀਆ ਹੋ ਰਿਹਾ ਯਾਰ। ਮੌਲੀ ਪੂਰਾ ਦੇਖ ਲਿਆ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਮਨਾ ਕਰਤਾ। ਹਾਂਜੀ ਫਿਰ 2-3 ਬੰਦਿਆਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ 48 ਮੋਗਲੀ ਬਾਈ ਕੋ ਲੈ ਜਾਓ, ਉਹ ਕਰ ਦੇंगे। ਤੇ ਇਧਰ 48 ਆ ਕੇ ਵੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛੋ, ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਮੋਗਲੀ ਕਰੇਗਾ, ਹੋਰ ਤਾਂ ਕੋਈ नहीं करेगा। ਤੇ काम आपका कितने % हो गया? बढ़िया 90% तो हो ही गया, लग रहा देखे 100 भी हो जाएगा। थैंक यू सर, बहुत बहुत धन्यवाद।